नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अजमेर बकराम। तो दोस्तों, जैसे अभी ये सर्दी का मौसम चल रहा है, तो जो जानवरों में बकरे बकरियों में जो जुकाम खांसी का जो है लक्षण अधिक पाए जाते हैं सर्दी के अंदर, तो इसका जो रामबाण इलाज है, देसी घरेलू नुस्खा जो हम आज आपको बताएंगे कि बकरी बकरे को जो है खांसी जुकाम जो हो जाए तो उसको क्या है घरेलू नुस्खा जो अपन करके दे सकते हैं। तो दिखाते हैं भाई, इनको जो जुकाम होती है, जैसे इस बकरे को दिखाएंगे आपको कि देखिए हल्की हल्की सी जुकाम जो इसको चालू हो गई, नाक बहने लगे बकरे के। तो अपन जो है अभी से इसको घरेलू नुस्खा जो भी बना के देना होता है वो दे देंगे, ताकि ये जुकाम यहीं पे रुक जाए, ज़्यादा नहीं बढ़े। जैसे अभी इस बकरी पे चालू हो रहा है, नाक बहना स्टार्ट हो गया। और भी दिखाते हैं कि जब ज़्यादा तकलीफ हो जाती है जानवरों को, फिर सांस लेने में दिक्कत आती है, इनका नाक बंद हो जाते हैं जुकाम की वजह से। तो इसको क्या देना चाहिए, कैसा देना चाहिए, वो अपन बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखे भाई, वीडियो में एंड तक बने रहे। और चैनल पर नया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें। और दिखाता आपको जानवरों को कैसे जुकाम होता है। जैसे इस बकरी को देखिए भाई, इसको जुकाम ज़्यादा हो रहा है, नाक बंद हो रहा है इसके। तो अब स्टार्ट करते हैं घरेलू नुस्खा कैसे क्या तैयार किया जाता है। और ये नीमकारी, सर्दी में आपको पता है कि जो जानवरों को नीम खिलाते हैं, तो ये नीमकारी है भाई। अब अपन स्टार्ट करते हैं घरेलू नुस्खे इसमें। तो दोस्तों, अपन ये नुस्खा स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि भाई मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ। जो घरेलू नुस्खा हम जो घर पे यूज़ करते हैं भाई, वही चीज़ जो है हम आपके साथ में शेयर करेंगे। तो हमारे भी जानवर है, तो हमें भी भाई हॉस्पिटल दूर है, तो रोज़ रोज़ तो है एक एक जानवर को हम हॉस्पिटल ले जा नहीं सकते। तो इसीलिए टेबलेट के अगर अलावा भी जो है हम घरेलू नुस्खे कुछ यूज़ करते हैं, तो वही घरेलू नुस्खा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इस नुस्खे के लिए भाई अपन को चाहिए 4 चीज़। उसमें भाई अपन लेंगे सबसे पहले ये थोड़ा लहसुन छिला हुआ, लहसुन की कुछ कलियाँ लिए अपन पोतिया जो उसे बोलते हैं भाई। और इसके बाद लेना अपने को थोड़ा सा ये अदरक, और अदरक के बाद लेना अपन को थोड़ा सा ये काली मिर्ची भाई। अगर मात्रा की बात करें तो भाई 8-10 ग्राम काली मिर्च, 8-10 ग्राम ही अपन अदरक ले लेंगे, और 8-10 ग्राम ही अपन थोड़ा सा इसमें लहसुन ऐड कर लेंगे। और चौथी चीज़ जो है भाई इसमें ये है, इसमें लेना अपने को बाद में गुड़। और गुड़ इसमें कैसे क्या डालना वो अपन बाद में बताएंगे। तो पहले बता दूं भाई कि अपन को जो है ये काली मिर्च, इसको बारीक जो है पीस लेना भाई। ये अपन जो मोमदस्ता जिसे बोलते हैं, जिसे घर में यूज़ करते हैं, उस काली मिर्च को, अदरक को और लहसुन को अपने को बारीक पीस के इसको मिक्स कर लेना है। तो अपन ने लिया इसमें ये क्या बोलते हैं, हमारे में इसको ओखली भी बोलते हैं, मोम दस्ता भी बोलते हैं भाई। तो अपन ने ये लिया है, इसमें अपने को ये तीनों चीज़ें ऐड कर लेनी। तो दोस्तों, अपन इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले अपन ने लहसुन की पोतियाँ जो, लहसुन की कलियाँ जो है इसमें ऐड कर ली अपन ने, इसमें ऐड कर ली। अब अपने को इसको मिक्स करना है, कूटा नहीं जाएगा भाई, इससे मिक्स नहीं होगा। तो अपन इसको थोड़ा सा मिक्स करते हैं इसको। इस तरह अपन भाई इसको थोड़ा ऐड कर लेंगे। अब चाहे तो भाई इसमें सब चीज़ मिक्स कर सकते हो एक साथ। इससे अपन ने लहसुन डाल लिया इसके अंदर, और ये अदरक है, जो अदरक है ये अदरक भी अपन इसमें ऐड कर देते हैं। और ये काली मिर्ची है, ये काली मिर्च भी अपन ने इसमें ऐड कर ली है। ये अपन ने इसके अंदर काली मिर्ची ऐड कर लिया। अब अपन इसको थोड़ा सा बारीक कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे पूरे को। तो दोस्तों, तीनों चीज़ जो है अपन ने लहसुन, अदरक और काली मिर्च, इसको अच्छे से जो है मिक्स कर लिया है।
अब इसका ये पेस्ट बन गया है और इसमें अपन गुड़ भी ऐड करेंगे थोड़ा। इसमें करते हैं अपन थोड़ा सा गुड़ ऐड। तो ये अपन ने थोड़ा सा गुड़ लिया, ये भी 8 से 10 ग्राम होगा। ये भी इसमें ऐड करना है और इसको भी अपने को इसके अंदर मिक्स करना है। तो इसको मिक्स करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों गुड़ भी अपन ने इसके अंदर जो ऐड कर लिया है, मिक्स कर लिया है, इसको अच्छे से मिला लिया। अब इसको कटोरी में निकालते हैं अपन और फिर कैसे क्या करना है वो बताते हैं आपको। तो दोस्तों अपना घरेलू नुस्खा जो बनकर तैयार हो चुका है, चारों चीज़ जो हमने बताई थी, लहसुन, अदरक, काली मिर्च और गुड़, चारों को हमने ऐड कर लिया, इसके अंदर मिक्स करके बारीक कर लिया। अब ये अपना पेस्ट जो बनकर तैयार हो गया। तो अब इसको यूज़ कैसे करना दोस्तों। इसको यूज़ करने के लिए दोस्तों अगर आप चाहें तो, अगर आपकी बकरी आराम से ले सके तो आप इसको जो है इस पेस्ट की छोटी छोटी गोलियां बना ले। और अगर गोलियां बना के बकरी को नहीं दे सकते तो दोस्तों इसको अपन पानी में मिला के, थोड़ा सा पानी लेके और उसमें मिला के ऐड करके और ये जानवर को पिला सकते हैं। तो इससे दोस्तों बिल्कुल नेचुरल ये जो है अपना पेस्ट तैयार करा, बिल्कुल नेचुरल जो चीज़ें होती है वो अपने इसमें ऐड करी। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों कि इससे कोई साइड इफ़ेक्ट होगा, ऐसा कुछ नहीं है। सारी चीज़ें जो नेचुरल घर में यूज़ करते हैं वही चीज़ें अपन ने यूज़ की है इसमें। तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों, अपन किसी भी जानवर को दे सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मेडिकल से मेडिसिन देना चाहो तो वो भी ठीक है, अगर आप टेबलेट ला के दो, या और नहीं हो जिसके मेडिकल स्टोर दूर हो और हॉस्पिटल भी दूर हो तो दोस्तों ये अपन घरेलू नुस्खा यूज़ करके जो है जानवर को दे सकते हैं। और अपन डॉक्टर के पास भी जाएंगे भाई और मेडिकल स्टोर से भी दवाई लाएंगे तो उसमें जो भाई खर्चा बहुत हो जाता है। तो बिना खर्चे के अपन ये घरेलू नुस्खा यूज़ करके जो है जानवर को दे सकते हैं। इसकी गोलियां बना के या पानी में मिला के आप दे सकते हो। तो दोस्तों कैसी लगी जानकारी कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक कर ले, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और मिलता है अगली वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन लेके। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।